बसमरमी इरशाद अलाफ्लाम्मीम झालिकल किताब लारई बफ़ी ये वो किताब है क़ुरान मजीद जिस में कोई शब्क को शुबा नहीं लारैब है ज़ालिकल किताबोलारफ़ी हदल्लमतिन हदायत देती है मत्तकी को मत्तकी जो कौन है अहल तकवा जो अल्लाह से डरने वाले हैं और उनकी निशानियाँ क्या बयान हुई हैं हदलमुतिन अजीना योमिन बिल गैब वो हैं मुत्तकीन जो ईमान रखते हैं गैब पर जो गैब पर ईमान रखते हैं और नमाज कायम करते हैं बम्मा रज़कना युनफिकून और अल्लाह के दिए हुए रिज्क में से ख़र्च करते हैं ये माल भी जो है रज्क है दौलत भी रज्क है और ये जो इल्म है किसी के पास उसका आगे तकसीम करना ये भी रज्क है इसको जिसके पास इल्म हो उसके लिए ज़रूरी है कि वो उसे दूसरों तक पहुँचाए उसको आगे फैलाए तो ये निशानी अल्लाह ताला ने बयान फरमाई है हदीस पाक में आता है ला सला तब हजूरकल्ब नहीं होती नमाज बग़ैर हजूरी कल्ब के जब तक हजूरी तलब हासिल नहीं होगी तो नमाज जो है वो रिजेक्टेड माल है वो नमाज जो है वो कैंसिल हो जाती है मनसूख हो जाती है हज़रत मौला अल मुर्तज़ा शेर खुदा से पूछा एक यहूदी ने क्या अली आप नमाज पढ़ते हैं इबादत करते हैं तो कभी उस खुदा को देखा है जिसकी आप इबादत करते हैं तो हज़रत मौला अली मुर्तज़ा शेर खुदा ने जो जवाब दिया वो तवज्जो तलब है आपने फरमाया मैं उस खुदा को सजदा ही नहीं करता जो मुझे नज़र ना आए मैं उस खुदा की इबादत नहीं करता जो मुझे नज़र ना आए अब यहाँ सवाल पैदा होता है ये पहला ग्रोह था जिन्होंने नमाज पढ़नी सीखी थी अपने मुर्शद पाक मोहम्मद और रसूल अलैहि वसल्लम से वो कैसी नमाजें थीं एक जंग के अंदर अली की पिंडली में तीर लगा हुआ है वो निकालने की कोशिश की तो तकलीफ़ हुई तो किसी ने कहा कि भाई ठहर जाएं जब ये नमाज़ में खड़े होंगे तो फिर निकाल लें जब आप नमाज में खड़े हुए तो तीर निकाला तो आसानी से निकल गया और कोई पता भी ना चला तो आज हम जो नमाजें पढ़ते हैं इसके ऊपर गौर व करना चाहिए आरफ कामिल हजरत बाबा बुल्ले शाह रहा आ फरमाते हैं आल नबी ओलाद अली क्या फरमाते हैं अरका अरक़ँ गिट्टे मलमल में तेरे मनो ना गई पलीती लुकान दे दिखलावन कारण पज पज बड़े मसीती तेरा दिल खंडावे मुंडे कुड़िया तो दिलों नमाज ना नीति दुनियादारा रब दे नाल भी चार सौ भी तो कीती तो ये जो नमाज है इधर हकीकत नमाज है उसकी इश्क जिसका इमाम हो जाए तेरी नमाज बेसरूर तेरा इमाम बेहजूर ऐसी नमाज से गुज़र ऐसे इमाम से गुजर शौक अगर तेरा ना हो मेरी नमाज का इमाम मेरा सजूद भी हजाब मेरा क्याम भी हजाब तो नमाज़ जो है इसके अंदर हजूर ये कल्ब खुशु व खजू इसको पैदा करने की कोशिश करनी चाहिए दुनियावी ख़्यालत जो हैं ये जब हम वजू कर लें अल्लाह की बारगाह में खड़े हो जाएँ तो कोशिश करें कि जैसे वो हदीस जब्राइल में आता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि करीमल व जब्राइल सलाम के दरमियान मकालमा हो रहा है डायलॉग हो रहा है उसके अंदर हजूर ने यह सैदना उमर फारूक रजी अल्लाह तन से मरवी है ये हदीस कि हज़रत ज़ब्रैल् ने पूछा कि या रसूल अल्लाह और भी सवाल किए उसमें एक सवाल ये था कि या रसूल अल्लाह सम्म मरतबा एहसान क्या है तो हजूर ने फरमाया कि बंदा अल्लाह की इबादत ऐसे करे कि गोया कि मैं अल्लाह को देख रहा हूँ अगर ये नहीं क्या फरमाया कि ये समझे कि मैं अल्लाह को देख रहा हूँ अगर ये नहीं तो ये समझे कि अल्लाह मुझे देख रहा है ये तरीक़ा बताया इबादत करने का दीन सिखाया जबराम के ज़रिए तो ज़िब्रा सल्लम और रसूल पाक सल्लम के दरमियान डायलॉग हो रहा है आंसर क्वेश्चन हो रहे हैं और साहबा के नाम बैठे सुन रहे हैं तो नमाज़ के दौरान हमें ये तसवर ये ख्याल जमाना चाहिए कि मेरा अल्लाह मुझे देख रहा है जब ये ख्याल होगा तो खुद ब खुद दुनियावी ख़्याल से छुटकारा हासिल हो जाएगा जहन जो है इबादत की तरफ जम जाएगा इसी तरह जब हम नमाजों नमाज पढ़ने के बाद मस्जिदों से निकलते हैं उस वक़्त भी इस तस्वर को कायम रखें कि मेरा अल्लाह मुझे देख रहा।, देख रहा है ये नहीं है कि जब दुकानों पर जाकर बैठ गए तो अल्लाह को मस्जिद में छोड़ आए, नहीं ये ऐसा नहीं है दुरंगी छोड़ कर यक रंग हो जा सरासर मोम हो या संग हो जा या इधर का हो या उधर का हो आधा तीतर आधा बटेर ये रवैया अल्लाह को पसंद नहीं है पूरा कुरान जो है अलहम से लेकर वन्नास तक हमसे क्या मांग रहा है तकवा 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 कैफियत है तकवा तत्तक मुत्तकीन तफले हून मफले हून की तकरार है पूरे कुरान के अंदर जगह जगह तो अल्लाह की डिमांड तकवा है और तकवा एक हालत का नाम है एक कैफियत का नाम है जब यह कैफियत तारी हो जाती है तो इंसान गुनाहों से पाक हो जाता है दूर हो जाता है अल्लाह के करीब हो जाता है जब अल्लाह के जो करीब हो गया तो गुनाहों का उसके साथ क्या काम वो निजात पा गया वो नाजी लोग वो जो शैतान जो अल्लाह की गोद में बैठा हो अल्लाह की कुर्बत जिसको हासिल हुई हो वहाँ शैतान की क्या मजाल है कि उसको गुमराह कर सके? तो बस कोशिश जारी रखें अल्लाह ताला हमें वो नमाज़ें पढ़ने की तौफीक अता फ़रमाए जो नमाज़ पढ़ते थे सैयदना सिद्दीक अकबर सैदना उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह रज़ अल्ला तयदना उस्मान गनी सैदना अली अल मुर्तज़ा शेर खुदा सैदना बिलाल हबशी हजरत सैदना अय्यूब अंसारी हजरत अबू जरगफारी हजरत सोहेब रूमी हजरत अबू सलमान फारसी रज़ी अल्लाह त हो ये उन हस्तियों की नमाजें वो वाली नमाजें उसको हमें अपने ज़िंदगियों के अंदर वरना क्या होगा कि ज़ुबान से कह भी दिया ला ला तो क्या हासिल दिलो निगाह मुसलमान नहीं तो कुछ भी नहीं जब नमाज में खड़े हो जाए तो हजरत अली जब नमाज पढ़ते थे आपके चेहरे का रंग जर्द हो जाता था जब अजान होती थी तो जब अजाने होती हैं आज मुसलमानों पर उसका असर ही नहीं होता अजाने हो रही हैं मस्जिदें वान पड़ी हैं मस्जिदों की तरफ जाने का टाइम नहीं मोबाइल लेकर बैठे, है, चाहे बैठे हैं चाहे छः घंटे बैठे रहें इसको क्या कहते हैं गफलत इसको कहते हैं बेहिसी अल्लाह रसूल के अहकाम की कोई परवाह ही नहीं बनी इसराइल की आप मिसालें देखें कुरान के अंदर ये सबसे ज़िद्दी बेअदब गुस्ताख हट धर्म फरमान कौम थी कुरान पाक सूर बकरा ढाई सपारों के अंदर ये सूरत जाती है और उसके अंदर जिक्र है इन बेअदब कौमों का ये बनी इसराइल जो थी ये सबसे डीठ कौम थी इसका जिक्र अल्लाह ने किया है तो आज जब हम देखते हैं ये उम्मत मोहम्मदिया का हाल यहाँ तो बिगाड़ बहुत ज़्यादा पैदा हो चुका है ना हमारे अंदर अखलाकियात हैं ना सच्चाई है ना उधर हुक्म है हदी से पाकर राशि वलमतशी किला हुमा रिश्वत लेने वाला और रिश्वत देने वाला दोनों जहन्नमी हैं ये फरमाने रसूल है तो क्या रिश्वतें ली नहीं जा रही और रिश्वतें दी नहीं जा रहीं इस्लामी मुलक के अंदर कोई काम किसी सरकारी दफ्तर में बग़ैर रिश्वत के करा कर तो दिखाएं यह है हमारे इस्लाम का जबू हाली का वो आलम कि इस्लाम ज़ुबानी कलामी रह गया तो हमें अपने आप पर गौर वफ़िक करना चाहिए कि क्या मैं कहीं मुनाफ़ तो नहीं हूँ कुरान में काफ़रों का ज़िक्र कम है मुनाफ़ों का ज़्यादा है मेरे अंदर मुनाफत कितने फ़ीसद है ये मुनाफत हम समझते हैं मक्के मदीने में थी हरगिज नहीं मुनाफत एक रवैये का नाम है और यह क्यामत तक रहना है तो अपने आप को कोशिश करें इस रवैये से बचाने की अल्लाह के साथ दोस्ती करनी है तो मुखलस बनकर कर मुनाफकत छोड़ दें हमारी ज़ाहरी जिंदगी में दोस्तों से रिश्तेदारों से अल्लाह के साथ भी मुनाफत छोड़ दें रिश्तेदारों के साथ भी छोड़ दें गाकों के साथ भी छोड़ दें मुसलमानों के साथ भी छोड़ दें हर किसी के साथ मुनाफत छोड़ दें रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी मुनाफ़त करनी छोड़ दें जब ये सारा कुछ हम छोड़ देंगे तो फिर शुरू होगी मुसलमानी मुसलमानी एक किरदार का नाम है करैक्टर का नाम है ये सिर्फ ज़ुबानी लफाजियों का नाम नहीं है मुसलमानी और ऊपर नीचे होने का नाम भी नहीं है ये जो है ना जैसे है कि फिजाए बदर पैदा कर फरिश्ते तेरी नुसरत को उतर सकते हैं गर्दों से कितार अंदर कितार अब भी तो ये पहले आदत बनती है नमाज क्या है कहते हैं ना बच्चे को सात साल की उम्र में नमाज सिखाएं उसको तरबियत दें आदत डालें वो एक वक्त आता है कि पहले आदत बनती है फिर चलते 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 आगे जाके एक वक्त आता है कि उसके साथ एक नुक्ता नीचे लग जाता है और फिर वो इबादत बन जाती है वो आदत इबादत बन जाती है तो बस ये आदतों को जारी रखें आहिस्ता आहिस्ता फिर वो हजूरी वाली नमाज हासिल होनी शुरू हो जाएगी हजूर मलंगी बाबा सरकार से किसी ने सवाल किया कि बाबा जी हजूर हम नमाज पढ़ते हैं तो उसमें कोई सरूर नहीं आता कोई मज़ा नहीं आता तो आपने इरशाद फरमाया कि भाई वो बेमज़ा जो है वो तुम पढ़ते रहो आहिस्ता आहिस्ता वो मज़े वाले भी आने शुरू हो जाएंगी जारी रखो मुस्तकिल मिजाजी जो है ये ज़रूरी है तो बस हमें अपने आप को बदलना चाहिए